काढ़ा है ये आपको बहुत ही ज्यादा रिलीफ देगा। चलिए इसे बता देती हूँ कि कैसे मैंने बनाया है। यहाँ 1 गिलास पानी मैंने डाला है एक पैन में और उसे सिम आंच पर चढ़ा दिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 4 लौंग। जो लौंग होती है वो खांसी में बहुत ज्यादा आपको फायदा करती है, तो इसमें मैंने यूज की है 4 लौंग। अब मैं डाल रही हूँ इसमें दालचीनी। दालचीनी जो है वो सर का दर्द ठीक करती है, तो जुकाम के कारण जो सर में दर्द और अजीब सा भारीपन होने लगता है ना, वो ठीक हो जाता है। तो इसमें आप 2 टुकड़े दालचीनी के तोड़कर और फिर डाल दें। और अब इसमें मैं डालूंगी अजवाइन। जो अजवाइन होती है वो आपकी बॉडी को गर्म करती है और कफ जो है उसे कम करने में मदद करती है। तो ये 1 चम्मच अजवाइन डालनी है। और आपने देखा होगा जब जुकाम वगैरह हो जाता है, कफ हो जाता है, तो मम्मी लोग अजवाइन को तवे पर भूनकर उसकी पोटली बनाकर दे देती हैं और उसे छाती पर सेक करते हैं। उसे नाक में सूंघे तो बंद नाक खुल जाती है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 2 छोटी इलायची। तो इलायची के जो छिलके हैं वो मैं पानी में डाल दूंगी और जो इलायची के दाने हैं उन्हें अलग से हम कूटकर और फिर पानी में डालेंगे। तो यहाँ पर दोनों इलायची के मैंने जो छिलके हैं वो पानी में डाल दिए हैं और इलायची के दानों को हम कूटकर अलग से बाद में डालेंगे। ये देखिए यहाँ पर मैं कूट लेती हूँ इसे थोड़ा सा। और अब हम इसमें डालेंगे काली मिर्च। तो जो काली मिर्च है उसके मैंने 15 से 20 दाने लिए हैं। आप चाहें तो 10 से 15 भी दाने ले सकते हैं काली मिर्च के। काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। काली मिर्च से जो खांसी है, जो गले में आपके टॉन्सिल्स हो जाते हैं और उसके कारण दर्द होने लगता है ना गले में, वो ठीक हो जाता है। तो जो काली मिर्च है उसे भी हम कूट कर डालेंगे। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ तुलसी के पत्ते। इन्हें मैंने अच्छी तरीके से धो लिया है और तोड़कर फिर इसे हम पानी में डालेंगे। तो यहाँ 7 से 8 मैंने तुलसी के पत्ते लिए हैं और तुलसी के पत्तों में मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती है, ये हम सबको पता है। हम सबके घर में तुलसी का पेड़ होता है और हम सब उसे मेडिसिनल प्रॉपर्टी की तरह यूज करते हैं। बहुत ही अच्छी होती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने तुलसी के पत्ते डाल दिए हैं। इससे सर्दी जुकाम में बहुत ज्यादा रिलीफ मिलता है। सुबह अगर आप 5 पत्ते तुलसी के खाते हैं तो आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अब मैंने यहाँ पर ली है अदरक और अदरक को मैं इलायची और काली मिर्च के साथ कूट लूंगी और फिर पानी में डालूंगी। तो ये तीनों चीजें कूटने के बाद डालें ताकि इनका जूस जो है वो बाहर आ जाए और अच्छे से वो पानी में अपना अर्क छोड़ सकें। तो यहाँ पर मैंने काली मिर्च, इलायची और अदरक डाल दी है। अदरक की जगह आप सौंठ भी यूज कर सकते हैं। जो जिंजर पाउडर होता है ना, वो भी आप डाल सकते हो। अब हम इसमें डालेंगे गुड़। तो गुड़ अगर आपके पास पुराना गुड़ है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप नॉर्मल गुड़ भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है ये घर का बना हुआ पुराना गुड़ है और गुड़ बहुत ज्यादा फायदा करता है खांसी, बुखार, जुकाम में। अगर आप रात को सोने से पहले 1 टुकड़ा गुड़ का खाकर और सो जाएं बिना पानी पिए, आपको कभी भी जुकाम खांसी नहीं होने वाले है, पूरी सर्दी नहीं होगी आपको। यहाँ पर जो गुड़ लिया है मैंने वो घर का बना हुआ लिया है। आप चाहें तो बाजार का ले सकते हैं और पतंजलि का जो गुड़ है वो भी बहुत अच्छा है। गुड़ की जगह आप चीनी मत डालिएगा। जो शक्कर होती है ना उसे नहीं डालना है, क्योंकि शक्कर सिर्फ मिठास देती है, उसमें और कोई फायदा नहीं होता हमारी बॉडी के लिए। गुड़ आप डालिए और गुड़ से जो है एक मिठास आएगी और गुड़ में बहुत ज्यादा आपकी बॉडी को फायदा करता है। गुड़ बहुत ज्यादा इसमें बोलते हैं ना मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं। ये हमारी बॉडी को आयरन प्रोवाइड करता है और भी बहुत सारी चीजें इसमें होती हैं। तो यहाँ देखिए सिम आंच पर मैं काढ़ा बना रही हूँ। आपको पूरा काढ़ा सिम पर ही बनाना है। तो इसमें शक्कर मत डालिएगा, आप गुड़ यूज करिएगा और इसे बिल्कुल सिम पर पकने देंगे। गुड़ पिघलने लगा है। अब हम इसमें डालेंगे काला नमक। 1/4 चम्मच आपको इसमें डालना है काला नमक। आप चाहें तो जो नॉर्मल हमारे घर में सॉल्ट होता है ना वो भी यूज कर सकते हैं, पर जो काला नमक है वो ज्यादा फायदा करता है और नमक से जो कफ आपका जम गया है, छाती में सूख जाता है, वो इससे पिघल जाता है और बहुत फायदा करता है। आपको टॉन्सिल हो गए, आप सुबह गर्म पानी में नमक डालकर और पिएंगे तो आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलता है।
यहाँ पर मैं ले रही हूँ 1/4 चम्मच हल्दी। हल्दी में भी हम सबको पता है कि मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती हैं, एंटीबैक्टीरियल होता है। और ये जो हल्दी है, रात में अगर आप सोने से पहले गर्म दूध के साथ में हल्दी लेते हैं तो कितना फायदा करती है। मम्मी लोग कहती है ना, बुखार आ गया है या चोट लग गई है तो हल्दी वाला दूध पी लो। तो हल्दी जो है वो आपकी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाती है, जिससे आप सर्दी जुकाम जैसी प्रॉब्लम से बहुत अच्छे से लड़ पाते हैं। तो इन सब चीज़ों को अब मिक्स कर और धीमी आंच पर पकाएंगे। इसे आपको तब तक पकाना है जब तक 1 ग्लास पानी हमारा आधा ग्लास पानी में ना चेंज हो जाए, मतलब सारी चीज़ों का जो अर्क निकल कर है वो पानी में आ जाना चाहिए। तो ये देखिए अच्छी तरीके से ये चीज़ें जो है बॉईल हो रही हैं। सिम पर ही बॉईल होने देना है ताकि इनका अर्क जो है निकले अच्छे से। और जब ये पक जाए, जब ये आधा हो जाए, तब हम इसे बंद कर देंगे। और बंद करने के बाद में ये देखिए मेरा ये लग हो चुका है, अच्छी तरीके से बॉईल होने लगा है। और बॉईल होने के बाद में मैं इसे बंद कर दूंगी। जब मुझे लगेगा कि ये आधा हो चुका है पककर, तब इसे बंद कर देंगे। और इसे आपको रूम टेम्परेचर पर आने के बाद में फिर इसे छान लेना है। तो इस काढ़े को छोटे बच्चे, बूढ़े, बड़े सभी लोग ले सकते हैं। मेरा बेटा 3 साल का है और उसे जब खांसी होती है वो बहुत अच्छे से इसे ले लेता है। ये नहीं है कि इसका टेस्ट खराब लगेगा, इसमें गुड़ है तो एक मिठास है तो बच्चा बहुत अच्छे से लेता है। पर कभी कभी बच्चों को गुड़ का टेस्ट भी पसंद नहीं आता है, तो आप क्या करें, उसमें देने के टाइम पर थोड़ा सा शहद डाल के दे दें, बच्चा बहुत अच्छे से ले लेता है। शहद डालना है, आप शहद डाल सकते हैं, पर इसमें चीनी बिल्कुल भी यूज नहीं करनी है। चीनी सिर्फ मिठास देती है, कोई फायदा नहीं है उससे। और ये देखिए मेरा ये जो काढ़ा है रूम टेम्परेचर पे ठंडा हो गया है। इसे मैंने छान लिया है और ये हाफ हो चुका है। 1 बड़ा ग्लास मैंने लिया था, ये आधा ग्लास हमारा काढ़ा तैयार हो गया है। आप इस काढ़े को 1 हफ्ते तक बनाकर स्टोर कर सकते हैं। पर जब भी आपको इस काढ़े को लेना है, आप इसे हल्का गुनगुना कर लें, उसके बाद लें। गुनगुना लेना है तो ये बहुत फायदा करेगा। और अगर आप बड़े हैं, बूढ़े हैं, तो 2-2 चम्मच सुबह, शाम और दोपहर में ले सकते हैं। और अगर आप बच्चे हैं, मतलब बच्चे को दे रहे हैं, तो आप उसे सुबह शाम 1-1 चम्मच बच्चे को देना है। आप बच्चे को दे रहे हैं तो इसमें शहद डालकर भी दे सकते हैं। तो ये होम रेमेडी आप ज़रूर ट्राई करिएगा और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करिएगा। अगर इस तरह की और होम रेमेडीज़ आप मेरे चैनल पर चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा।